हेलो दोस्तों। आज तो हम ऐसी जगह फंस गए हैं, यहाँ पे हम काम भी नहीं कर पा रहे हैं। और ये 2 टन का ओजन का एसी है, ओल्ड वाला। और बिल्कुल ही चेंज की जगह है छज्जे पे। और बहुत मुश्किल से हम काम कर पा रहे हैं, बिल्कुल जगह नहीं है खड़े होने की भी। और साथ में इसके मित्सुबिशी का एसी भी लगा हुआ है। तो इसमें हमें लीकेज मिला था वाल के पास, और 2 इसके कंडीशनर पे लीकेज मिले थे। तो ऐसी जगह एसी लगा देते हैं और रिपेयर नहीं हो पाता है। बड़ी मुश्किल से हमने काम कर रहे हैं यहाँ पे, रिस्क लेके काफ़ी ज़्यादा।